यह है शुतुरमुर्ग, जिसे ऑस्ट्रिच के नाम से भी जाना जाता है। यह दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। इसकी लंबाई लगभग 9 फीट तक होती है और इसका वजन 150 किलोग्राम से भी अधिक होता है। हालांकि यह उड़ नहीं सकता, लेकिन इसकी दौड़ने की क्षमता अत्यधिक प्रभावशाली होती है। यह 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है, जो इसे धरती के सबसे तेज दौड़ने वाले पक्षियों में से एक बनाता है।